आईएमसी को जीवन बना दिया है, आईएमसी को जीवन बना दिया है। Myself, Afsar Ansari from Siwan Bihar, Afsar। आप सभी के समक्ष आज मैं आईएमसी के एक सबसे जबरदस्त और एक पावरफुल कफ सिरप के बारे में आप सभी से बात करने वाला हूँ और मैं उम्मीद करूंगा कि आप सभी को इसका बहुत ही जबरदस्त प्रॉफिट समझ में आएगा। नाम है एलो कफ केयर। एलो कफ केयर, एक चीज ध्यान दीजिए, यही है वो एलो कफ केयर। संबंधित जो बीमारियां हैं, खांसी स्पेशली जिसको हम लोग बोलते हैं दमा का पेशेंट भी इसको बोला जा सकता है, सूखी हो या गीली हो, खांसी ज्यादा हो रही हो या कम हो रही हो, अगर आप इस दवा का इस्तेमाल करना सामने वाले पेशेंट को समझा रहे तो मुझे लगता है कि 1 से 2 टाइम के दवा खाने से उसका खांसी ठीक होता है और इसका रिजल्ट बकायदा मैं देख रहा हूं। इसलिए मैंने आज प्लान किया कि इसका वीडियो आपके सामने आपके समक्ष पेश किया जाए। आप सभी को बकायदा पता है कि हमारा जो कंपनी आईएमसी कंपनी है बेसिकली हरिद्वार की कंपनी है और हलाल से सर्टिफाइड, WHO से प्रमाणित, इसके अलावा जीएमपी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट से संबंधित ये हमारी कंपनी जो कफ केयर बना रही है। ये कफ केयर एमआरपी का 90 रुपीस, जिसका डीपी यानी एसोसिएट रेट जो है वो 70 रुपीस पे है और इसका अगर परसेंटेज आप जानना चाहें तो 23% आपको इसका फायदा मिल जाता है रिटेल प्रॉफिट पे। डीपी परसेंटेज लेवल ग्रोथ करता है, वैसे वैसे आपका इनकम होना शुरू हो जाता है। मैं बात कर रहा हूं कि इसको जब आप लोगों को इस्तेमाल करने के लिए बताएं तो कुछ इस तरीके से इसे आप निकालने के बाद आप इसे, ये जो कैप है, छोटे बच्चों को इसमें 2.5 ml, थोड़ा सा 12 से 15 साल के बच्चों को 5 ml, देखो 15 साल यानी 15 साल से ऊपर के जो लोग भी हैं उनको अगर खांसी की बीमारी है और वो ठीक नहीं हो रहा है तो यकीन मानिए कि सबसे फैंटास्टिक प्रोडक्ट जो हमारा है कफ केयर, इसके बारे में आप उसे 10 ml इससे पूरा एक कैप उसको दीजिए और पिलाने के बाद उसे रिलीज करने के लिए बोलिए और कोशिश कीजिए कि इसे सुसुम पानी में दें। हमारे जितने भी ऑफलाइन लोग हैं बहुत अच्छा से एक्सप्लेन करके बताते हैं और बोलते हैं खांसी स्पेशली जिसको हम लोग बोलते हैं दमा का पेशेंट भी इसको बोला जा सकता है, सूखी हो या गीली हो, खांसी ज्यादा हो रही हो या कम हो रही हो, अगर आप इस दवा का इस्तेमाल करना सामने वाले पेशेंट को समझा रहे तो मुझे लगता है कि 1 से 2 टाइम के दवा खाने से उसका खांसी ठीक होता है और इसका रिजल्ट बकायदा मैं देख रहा हूं। इसलिए मैंने आज प्लान किया कि इसका वीडियो आपके सामने आपके समक्ष पेश किया जाए। आप सभी को बकायदा पता है कि हमारा जो कंपनी आईएमसी कंपनी है बेसिकली हरिद्वार की कंपनी है और हलाल से सर्टिफाइड, WHO से प्रमाणित, इसके अलावा जीएमपी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट से संबंधित ये हमारी कंपनी जो कफ केयर बना रही है। ये कफ केयर एमआरपी का 90 रुपीस, जिसका डीपी यानी एसोसिएट रेट जो है वो 70 रुपीस पे है और इसका अगर परसेंटेज आप जानना चाहें तो 23% आपको इसका फायदा मिल जाता है रिटेल प्रॉफिट पे। डीपी परसेंटेज लेवल ग्रोथ करता है, वैसे वैसे आपका इनकम होना शुरू हो जाता है। मैं बात कर रहा हूं कि इसको जब आप लोगों को इस्तेमाल करने के लिए बताएं तो कुछ इस तरीके से इसे आप निकालने के बाद आप इसे, ये जो कैप है, छोटे बच्चों को इसमें 2.5 ml, थोड़ा सा 12 से 15 साल के बच्चों को 5 ml, देखो 15 साल यानी 15 साल से ऊपर के जो लोग भी हैं उनको अगर खांसी की बीमारी है और वो ठीक नहीं हो रहा है तो यकीन मानिए कि सबसे फैंटास्टिक प्रोडक्ट जो हमारा है कफ केयर, इसके बारे में आप उसे 10 ml इससे पूरा एक कैप उसको दीजिए और पिलाने के बाद उसे रिलीज करने के लिए बोलिए और कोशिश कीजिए कि इसे सुसुम पानी में दें। हमारे जितने भी ऑफलाइन लोग हैं बहुत अच्छा से एक्सप्लेन करके बताते हैं और बोलते हैं कि अगर इसका इलाज कराना है, लोगों को एक टाइम में ही खत्म करना है तो आप कोशिश करें कि हाफ कप पानी सुसुम रखें और उसमें इसे 2 ढक्कन डालें
डालने के बाद उसे अच्छे से मिलाएं, मिलाने के बाद तो उसे पिलाएं। और मुझे लगता है कि 1 से 2 टाइम में ही उससे खांसी से बहुत ही आसानी से राहत मिल जाता है। और इसी तरीके के प्रोडक्ट के बारे में पूर्ण जानकारी लेने के लिए हमारे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, जिससे हमारे नए लीडर और नए एसोसिएट्स जो आ रहे हैं वो सब जरूर जुड़े। आपका अपना अफजल शिवानी, खुदा एमसी दोस्तों, थैंक यू।